कुरान कहता है कि अल्लाह के फैसले बेहतरीन है। जो चीज़ तुम्हारे दिल की ख्वाहिश है, जो तुम्हारी दुआओं का मरकज है, जो तुम्हारे दिल को बेचैन करती है, वो तुम तक जरूर आएगी। और जब वो चीज़ आएगी तो ऐसे आएगी कि तुम हैरान रह जाओगे कि ये कैसे मुमकिन हो गया। यकीन रखें, अल्लाह के खजाने लामहदूद हैं, उसकी रहमत बेहिसाब है और उसकी कुदरत सब पर गालिब है। आज की ताखीर कल की हिकमत है और कल की हिकमत तुम्हारे लिए खुशी का बायस बनेगी। इंशाअल्लाह तुम्हारी पसंदीदा चीज तुम्हें जरूर मिलेगी मुकर्ररा वक्त पर और तुम्हारे लबों पर